हेलो फ्रेंड, आज हमारे साथ है पूर्वा जैन। जी मैम, बताइए आपको क्या परेशानी थी? मेरे को लेग्स में पेन था अराउंड 2 इयर्स से, और पैरों में और फीट्स में काफ़ी ज़्यादा पेन था, और वीकनेस कॉन्स्टेंटली बनी रहती थी। अच्छा, अभी कैसा आपको फील हो रहा है? बेटर है। कितना परसेंट रिलीफ है अभी आपको? मुझे अराउंड 60% रिलीफ है। अच्छा। वीकनेस में काफ़ी ज़्यादा रिलीफ है, और लेग पेन में अराउंड 60% रिलीफ है। अच्छा, यहाँ आने से पहले आपने क्या क्या ट्रीटमेंट करवाया था? यहाँ आने से पहले मैंने 2-3 डॉक्टर्स से कंसल्ट करा था, काफ़ी सारी मेडिसिन ले चुकी थी, पर वो पेन में बिल्कुल भी रिलीफ नहीं हो रहा था। पर आफ्टर फिजियोथेरेपी यहाँ की 60% मुझे रिलीफ मिल गया है। अब मतलब एक पर्टिकुलर सिचुएशन लॉन्ग स्टैंडिंग वगैरह में रहता है, ऐसे कंटिन्यू पेन नहीं रहता है, लॉन्ग स्टैंडिंग थोड़ी बहुत हुई उसमें पेन वापस ऑकर होता आपका है। जो भी रूटीन एक्टिविटी वापस सब चालू हो गई, उसमें अब आपको पेन नहीं है? हाँ, उसका ड्यूरेशन बढ़ा है अभी? ड्यूरेशन, हाँ ड्यूरेशन बढ़ गया है। कांस्टेंट नहीं बना रहता है, पर एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन के बाद होता है। यहाँ का एड्रेस कैसे पता चला आपको? यहाँ मेरे फादर का हो चुका था एक बार 3 इयर्स पहले, तो मुझे पता था ऑलरेडी। तो उनको भी, फादर को तो काफ़ी कंप्लीट रिलीफ मिल गया था, मेरे फादर को तो। ट्रीटमेंट से संतुष्ट हैं? हाँ, संतुष्ट हूँ ट्रीटमेंट से। हाँ, थैंक यू। थैंक यू।